हे दोस्तों, आप सब लोग को आज की वीडियो में यही बताया जाएगा कि आप सब लोग साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं जो फेक्ट वीडियो में लग सकते हैं। जो से ये हमारे पॉप आ जाता है, फोटो क्लिक आ जाता है, इस तरह के बहुत सारे जो होते हैं हमारे पास साउंड इफेक्ट होते हैं। तो चलिए आप सब लोग को सिखाते हैं आप सब लोग कैसे उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर हम क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और मैं वीडियो की लेंथ को छोटी से छोटी करने की कोशिश करूँगा जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाए। और यहाँ पर को सर्च करना है पॉप, सॉरी दोस्तों, यहाँ पर पॉप साउंड इफेक्ट डाउनलोड, आप सब लोग को ये सर्च कर लेना है। और आप सब लोग के सामने कुछ इस तरह का आएगा। पिक्साबे एक वेबसाइट है, इससे आप सब लोग बहुत अच्छे से अच्छे जो साउंड इफेक्ट होते हैं वहाँ से डाउनलोड कर यहाँ से कर सकते हैं। और आप सब लोग को दिखा दूँ यहाँ पर पिक्साबे आप सब लोग को साउंड एक बार इफेक्ट सुनाकर। देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे जो हमारे पॉप है जो यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप सब लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं बहुत सारे। यहाँ बहुत सारे आप सब लोग को साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। आप सब लोग जो अगर साउंड इफेक्ट आप सब को नहीं मिल रहा है तो आप लोग यहाँ पर सर्च पे क्लिक करके उस फिल्टर का नाम आप लोग सॉरी फिल्टर कह रहे हैं, इफेक्ट का नाम आप लोग सर्च करके यहाँ पर खोज सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर लें, अगर चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और आप सब को अगर कोई अदर प्रॉब्लम या अदर वीडियो चाहिए तो वीडियो कमेंट में जरूर करें, आप सब को डेली वीडियोज़ मिलती रहेंगी।